श्वान बिट्टू गुलदस्ता लेकर मुख्य अतिथि महोदय का अभिवादन करते हुए। आदिकाल से ही श्वान और मानव मित्र रहे हैं। कर्तव्य का पालन करने वाला, सदैव तत्पर, आज्ञाकारी एवं विभिन्न कठिन परिस्थिति में अपने मालिक का सबसे अच्छा मित्र श्वान के अतिरिक्त कोई दूसरा नहीं। श्वान दल के श्वान आपसी तालमेल का अद्भुत प्रदर्शन प्रस्तुत करते हैं। श्वान हम भी अपने परिचालन के आदेशों का पालन करते हुए सुंदर तरीके से शारीरिक संतुलन बनाते हुए दो टांगों पर राष्ट्रीय ध्वज व एसएसबी ध्वज लेकर मुख्य अतिथि का अभिनंदन करते हुए आपसे अनुरोध है कि कृपया ताली बजाकर उनकी हौसला अफजाई करें। एसएसबी के श्वानों ने हमारी सेवा, सुरक्षा और बंधुत्व के मोटो को आत्मसात कर लिया है। आप देख सकते हैं श्वान चेतक अपने परिचालक के आदेश पर अन्य श्वानों के ऊपर से लंबी छलांग लगाकर वापस इन श्वानों के नीचे से कॉल करते हैं। 21 जून 2015 प्रथम योग दिवस के रूप में संपूर्ण विश्व में मनाया गया। योग के महत्व को मानव के साथ सशस्त्र सीमा बल के श्वानों ने भी आत्मसात कर लिया है। जैसे हम अपने शरीर को सुदृढ़ रखने के लिए विभिन्न प्रकार के व्यायाम करते हैं, उसी प्रकार हमारे श्वान बाज, क्वीटी, सैंडी व सरित अपने परिचालक के आदेश को सुनकर, देखकर एवं शारीरिक हलचल से जानकर उस पर योग करेंगे। श्वान इस प्रदर्शन से हमें यह संदेश दे रहे हैं कि जीवन को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम के महत्व को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने दिनांक 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान का शुभारंभ किया था। स्वच्छ भारत राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का सपना था, जिसे हमें उनकी 150वीं जयंती तक पूर्ण करना है। इसी सपने को साकार करने के भ्रमण के लिए जा रही थी, जब उसने देखा कि कुछ लोग रास्ते में कूड़ा करकट फेंक कर चले गए हैं। स्मृति द्वारा इन लोगों का विरोध किया गया और वह गंदगी को स्वयं उठाकर कूड़ादान में डालने लगी। अपने इस प्रदर्शन से श्वान स्मृति हमें यह संदेश दे रही है कि जब श्वान गंदगी फैलाने वालों का विरोध कर सकते हैं, तो हमें भी स्वच्छता को अपने जीवन में उतारना चाहिए एवं स्वच्छ और निर्मल भारत
का सपना साकार करना चाहिए। शाबाश, नेक्स्ट, ये आगे बढ़ो, आगे बढ़ो।